ट्रीटमेंट को करने का तरीका मैं आपको सिखा रहा हूं। आप देखिए, नॉर्मली कोल्ड में दो तरह की स्थिति बनती है, एक रनिंग नोज भी होती है और नोज ब्लॉक भी हो जाती है। तो दोनों स्थितियों में हमको ये जो साइनस कैविटी की एरिया है उनमें कुछ तरह के प्रेशर्स देने हैं, जिससे रनिंग नोज या कोल्ड है वो कम हो जाता है। देखिए कैसे। सबसे पहले ये नाक के नीचे ये जो मिडिल पॉइंट है, ये वाला पॉइंट है, इस पॉइंट को यहां से हमने ऐसे दबाया। अब देखिए कैसे दबाया मैंने। सपोर्ट में हल्की सी उंगली नीचे रखी और पहला काम इस तरह से मैंने प्रेशर दिया, 5 to 6 सेकेंड के लिए प्रेशर दिया। इसके बाद मेरी ये दो उंगलियां दोनों से, एक नाक का ये वाला बिंदु और दूसरा ये वाला, ये दोनों गड्ढे होते हैं यहाँ नाक के जस्ट नीचे, और मैं यहाँ पर प्रेशर दिया। तब मेरा अंगूठा चिन के पास चला जाएगा सपोर्ट के लिए। इसका कोई प्रेशर नहीं अंगूठे का, केवल सपोर्ट के लिए जाएगा, और ये प्रेशर जाएगा यहाँ। ये प्रेशर, देन इसके बाद इन दोनों जगह के प्रेशर के बाद हल्का सा ये जो साइनस कैविटी है इन पर भी प्रेशर जाएगा। उसका तरीका है, ये मैंने ऐसे चिन को या ऐसे नाक के पास प्रेशर दिया, ये साइनस कैविटी है, फिर हल्का प्रेशर यहाँ दिया। देन ये जो आईब्रोज हैं, ये जहाँ दर्द होगा बहुत ज़्यादा, साइनस की कंडीशन में भी दर्द होता है, यहाँ से पूरा प्रेशर, लेकिन इतना ज़्यादा प्रेशर ना हो कि साइनस कैविटी बस्ट हो जाए, ये, और हल्का सा यहाँ रब किया और हल्का सा इस जगह पर रब किया और यहाँ रब किया, बस। मैंने कभी जब कोल्ड पर चमत्कार दिखाए, इन पॉइंट्स को उपयोग किया और ठीक इस प्रकार से तुरंत रिजल्ट आता है। आप भी देखना चाहेंगे? जरूर करिए। न्यूरोथेरेपी का कंप्लीट कोर्स सीखने के लिए जुड़िए हमारे ऑनलाइन ट्रेनिंग प्रोग्राम से और जानिए करीब 100 बीमारियों का इलाज बिना दवा और बिना मशीन के। इस न्यूरोथेरेपी ऑनलाइन ट्रेनिंग प्रोग्राम से आप घर बैठे बन सकते हैं गवर्नमेंट सर्टिफाइड न्यूरोथेरेपिस्ट। रजिस्ट्रेशन के लिए नीचे दिए गए नंबर पर अभी कॉल करें। हमें बताते हुए ये बेहद खुशी हो रही है कि 70% डिस्काउंट के साथ 1000 एडमिशन हमारे सक्सेसफुली रजिस्टर हो चुके हैं। इसी खुशी में और कोर्स की भारी डिमांड को देखते हुए हम दे रहे हैं आपको सुनहरा अवसर। डिजिटल पाठशाला के अगले 100 एडमिशन को आरोग्य पीठ दे रहा है 70% डिस्काउंट। पर याद रहे, यह छूट पहले 100 यूजर्स के लिए ही है। जल्दी करें और अभी करें, आज ही अपना नाम रजिस्टर कराएं। और हाँ, हमारे वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद।